كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کریما ببخشائے برحال ما کی ہستم اسیر کمندے ہوا نادار مغیر از تو فریاد رس تو ہی آسیارا خطا بخشو بس میرے محترم بزرگو دوستو عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان کہ اس نے ہم سب کو آج پھر سے جمعے کی نسبت سے جمع فرما کر دین کے بارے میں چند باتیں کہنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی تو سب سے پہلے اللہ رب العالمین سے میری یہی دعا ہے اللہ رب العالمین ہم سب کو کہنے سننے سے کہیں زیادہ ان باتوں پر عمل کرنے والا بنائے میرے محترم بزرگوں دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اس نے ہمیں ایمان والے گھرانوں میں پیدا فرمایا اور ہم کو اس سے بھی زیادہ کہ ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت میں پیدا فرمایا یعنی کہ ہم کو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں گھر سے ہی ملا ہمیں اس کلمے کے لیے کوئی محنت کوئی کوشش کوئی جد و جہد کرنی نہیں پڑی جیسے جیسے ہم پیدا ہوئے اور جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے گئے اور یہ کلمہ جو ہے ہمارے ماں باپ دادا دادیاں بھائی بہن ہمارے کانوں میں یہ کلمہ ہم تک کیا ہے پہنچاتا رہا کہو بیٹا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن افسوس ہمارے گھر والوں نے ہمیں کیا ہے صرف اتنا ہی سکھایا چند گھرانے ایسے ہیں جنہوں نے لا الہ الا اللہ کے پورے معنی اس کو سکھائی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم سے کیا چاہا جا رہا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہم سے کیا مطالبہ کر رہا ہے اس کے بعد جون جون ہم بڑے ہوتے گئے ہمیں تھوڑا بہت کیا ہے دین کی تعلیم بھی ملی نماز بھی ہم کو سکھلایا تھوڑا بہت بقدر ضرورت جتنی ضرورت مطلب جس حساب سے ہم تھوڑا بہت نماز کچھ لوگوں نے سکھایا اور کچھ لوگوں نے دیکھا دیکھی میں پڑھ لیا اللہ پاک نے ہمیں اس دنیا میں کیوں بھیجا اور کس لیے بھیجا اور یہ دنیا کس لیے بنایا گیا اس چیز کو خاص کر آج کے دور میں زیادہ سے زیادہ سمجھنے کی اور دوسروں کو سمجھانے کی سخت ضرورت ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ چاروں طرف سے کبھی کوئی بیماری کی صورت میں کوئی پریشان ہے تو کبھی کہیں
किसी और मसले पर हमको निशाना बनाया जा रहा है और हम लोग चुपके से उस चीज़ का निशाना बनते जा रहे हैं। कभी ये फिक्र नहीं कर रहे हैं कि भाई हमारे ऊपर ही ये मुसीबत आ क्यों रही है। हम ये नहीं देखते हैं कि भाई अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम मजीद में साफ साफ इरशाद है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू अन कसीर। भाई आपके ऊपर जो भी परेशानियां, जो भी मुसीबत, जो भी कुछ पहुंचता है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन खुद अपनी तरफ से ऐसे ही नहीं भेजता, बल्कि ये सारी चीज़ें, ये सारी परेशानियाँ, ये सारी मुसीबतें जो है हम खुद अपने ऊपर मोल लेते हैं, हमारे हाथों के करतूत की वजह से, हमारे बुरे आमाल की वजह से, हमारे समझ लो गुनाहों की वजह से हमको पकड़ होती है। वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन तो वो अल्लाह है जिसने समझ लो कहते हैं कि एक अपने हर एक बंदे से अल्लाह रब्बुल आलमीन 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है। हम खुद देखते हैं हमारी माँ हमसे कितनी मोहब्बत करती है। थोड़ा से हम बीमार हो जाते हैं, थोड़े से हम कहीं सफर पे निकल जाते हैं, माँ परेशान हो जाती है बच्चा पहुँचा कि नहीं पहुँचा, अगर बीमार हो जाए तो तुरंत मुसल्ले पर खड़ी होकर दुआ मांगती है, या अल्लाह मेरे बच्चे को क्या है सेहत दे शफा दे। तो वो अल्लाह जो 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत रखता है अपने हर एक बंदे से, तो अल्लाह कैसे चाहेगा कि अब उसके बंदे के ऊपर परेशानी हो, उसके बंदे को ऊपर मुसीबत हो? नहीं मेरे भाई, हम लोगों ने उस चीज़ का गलत फ़ायदा उठा लिया और गलत मकसद निकाल लिया कि भाई हमको दुनिया में किस लिए भेजा गया, किस लिए हम दुनिया में आए, इसका मकसद को हमने समझा ही नहीं। हालांकि कुरान तो कहता है वमा खलक्तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसान और जिनों को सिर्फ और सिर्फ इबादत के लिए पैदा किया। अब जिंदगी गुजारने के दो तरीके हैं, जिंदगी गुजारने के, हां मेरे भाई जिंदगी गुजारने के कितने तरीके हैं? दो तरीके हैं। एक अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमा बरदार बंदा बनकर जिंदगी गुजारना, और एक दूसरा अल्लाह के हुक्मों को तोड़कर जिंदगी गुजारना। आसिबन नास अन युतरकू यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। हम क्या समझते हैं भाई, ईमान ले आए, कलमा पढ़ा, नमाज पढ़ा, रोजा पढ़ा, बस हो गया? भाई ये दुनिया जो है कयामगा और ये खेलगा और ये पता नहीं क्या क्या गाहे, क्या क्या गाहें हमने बना रखी है, वो नहीं है। ये दुनिया असल में क्या है? इम्तिहान गाह है। ये दुनिया जो है इम्तिहान गाह है। अल्लाह की तरफ से छूट आता है और पकड़ भी आता है। इम्तिहान गाह है, इस इम्तिहान गाह में हम अपने आप को कैसे तैयार करना है, हम अपने आप को कैसे तैयार करते हैं। भाई ये दीन जो हम तक पहुंचा है ना, बड़ी मेहनत, बड़ी मशक्क़त, बड़ी कुर्बानियां देकर ये दीन हम तक पहुंचा है, और हमें ये दीन समझ लो घर में बैठकर फ्री फंड में मिला है, तो इस दीन को हम क्या है कदर नहीं करते। जुमा आया, हमने नमाज पढ़ लिया, रमज़ान आई, शुरू के 10 दिन 8 रकात वाली नमाज पढ़ लिया, फिर उसके बाद गायब, तो कहाँ से हमारे ऊपर रहमत नाजिल होगी, कहाँ से हमारे ऊपर मदद आएगी? भाई देखो ना, पहले के कौमों को देखो, पहले के ज़माने के लोगों को किस्सा पढ़ो, पहले के लोगों के हाल चाल देखो कि कैसे कैसे लोगों के ऊपर समझ लो उम्मत का एक अदना तबके का, एक समझ लो लेबर तबके का बंदा भी आके मस्जिद में या अल्लाह कहता था, तुरंत क्या है सुन लिया जाता था। आज
सारी जगह से, सिर्फ हम लद्दाख नहीं, लद्दाख तो सिर्फ इतना सही है, सारी जगह से क्या है, चारों तरफ से लोग जा रहे हैं, मक्का जा रहे हैं, मदीना जा रहे हैं, या अल्लाह, कोई सुनवाई नहीं। चारों तरफ से भाई अच्छे काम भी कर रहे हैं और साथ साथ में बुरे काम भी कर रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुवा मिन्हु। आज हम वही कर रहे हैं, हमें लिबास दूसरों का पसंद आ रहा, खाना पीना दूसरों का पसंद आ रहा, शादी ब्याह में जो तरीक़े और जो रस्में हैं वो दूसरों की पसंद आ रही है, यहाँ तक कि समझ लो जो ये फिल्मों में जो हुआ करते हैं लगभग हू बहू समझ लो उसकी कॉपी करने की कोशिश करते हैं। तो मेरे भाई कहाँ से मदद आएगी, कहाँ से मदद आएगी बताइए। हमारे समझ लो ये दीन हम पर जितनी मेहनत और कुर्बानियों के साथ पहुँची है, अब इस दीन की जिम्मेदारी क्या है, हमारे ऊपर है। हम जो है क़यामत तक आने वालों तक क्या है, हम में से समझ लो मुसलसल तरीके से जिस तरह हम तक ये दीन पहुँचा है उस तरह इस दीन को हमें आगे बढ़ाना है, आगे लेके जाना है। वो कैसे लेके जाएगा, ऐसे थोड़ी पहुँच पाएगा। मस्जिद वीरान है, मकातिब खाली है, चंद बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं, चंद बंदे जो है नमाज के लिए आते हैं, चंद ही लोगों के ऊपर सारी जिम्मेदारियां डाल दिया है। और समझ लो उनमें से कुछ को कुछ पता है, कुछ को कुछ पता नहीं है। कुछ लोग समझ लो जवाल के टाइम पे भी नमाज पढ़ता है, बोलता है कि अल्लाह कबूल करने वाले जा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अल्लाह कबूल फरमा लेगा। अभी कुछ दिन पहले की बात है, एक बंदा जो है मगरिब से जस्ट कितना कोई दो या तीन मिनट मगरिब की अजान होने वाली थी तो वो क्या है, वो बंदा आके नमाज पढ़ने लग गया। अब उसकी भी गलती नहीं, उसे भी पता नहीं था, क्यों, दीन को सही से सीखा नहीं, कुरान को सही से सीखा नहीं। जैसे मतलब अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, जैसे मैंने खुतबे में पढ़ा, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन वअल्लमा, आप में सबसे बेहतरीन शख्स कौन है, वो है जो कुरान को सीखे और दूसरों को सिखलाए। हमने क्या सीखा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दु। मेरे भाई आपके पास है, यहाँ सिखाने वाले मौजूद हैं, आओ तो सही एक मरतबा। भाई नमाज हम पढ़ रहे हैं, वही सूरतें हम नमाज में पढ़ रहे हैं। अभी समझ लो कोरोना जी आया था पिछले साल, अभी भी चल रहा है, और कोरोना जी का कृपा है बहुत सारे लोग इमाम बन गए। एक साहब फ़ोन कर रहा था कि मौलवी साहब हमें क्या है तीन सूरा याद है, अब तरावी पढ़ना है, कैसे पढ़े। अब फंस गया ना, कम अज़ कम 10 सूरतें तो हम याद कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। करोड़ों का हिसाब हम याद कर लेते हैं, लाखों का हिसाब हम याद रखते हैं, किसको कितना देना, किससे कितना मिलना है और कहां से कितना मतलब मिलने वाला है, और कल जब वरासत होगा वरासत में हमको क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, ये सारा हिसाब हमारे दिमाग में पहले से ही फिट हो जाता है, पहले से ही बैठ जाता है। लेकिन याद नहीं होता तो सिर्फ अल्लाह का कलाम याद नहीं होता। वो क्यों नहीं होता है, क्योंकि हम गुनाहों में मुलव्वस रहते हैं। भाई अल्लाह के दरबार में आ रहे हैं, कम से कम नमाज पढ़ रहे हैं, तुम नमाज को तो सही से सीखो। दुनिया भी किसी बड़े ओहदेदार के यहाँ पहुँच जाते हैं तो बड़े अदब एहतराम के साथ खड़े हो जाते हैं, जी हुजूर फरमाइए क्या फरमाना है। अल्लाह के दरबार में आए, यूं इमाम बेचारा तिलावत कर रहा है, ये पीछे यूं बैठा, कब रकू में जाएगा। और कुछ लोग तुम छोड़ दीजिए क्या बयान करें, ऐसे गंदी हरकतें करते हैं, नाक में उंगली डालते हैं, यूं फिर देखते हैं कि क्या निकला, गोल्ड निकला कि समझ लो क्या निकला, इतनी गंदी हरकतें। भाई अल्लाह के दरबार में खड़े हो, कम से कम नमाज के लिए भाई खुशो खुशो के साथ आप नमाज पढ़ो, नमाज को सीख, ऐसे खुजा रहे हैं नमाज में। कम से कम नमाज की जो तरतीबें हैं उनको सीखो। कोई उलमा आपको यहाँ पर ये नहीं बोलेगा कि भाई हम नहीं सिखाएंगे, कोई नहीं बोलेगा, हम खुद ही सीखना नहीं चाहते तो हज्जतुल विदा के मौके पर जनाब नबी पाक
सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर जब अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम वअतममतु अलैकुम निअमती वरज़ीतु लकुम अलइस्लाम दीना, जब ये दीन मुकम्मल हुआ उस वक्त समझो हज्जतुल विदा के मौके पर कम बेश 1,24,000 के करीब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन वहाँ पर मौजूद थे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबो अब क्या है, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं है और ये दीन मुकम्मल हो चुका है और इस दीन को अब आगे तक क्या है आप लोगों ने लेके जाना है, क्योंकि नबी पाक तो अरब में थे। तो कहते हैं कि सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन ने समझ लो इतनी सी भी मतलब सोच विचार नहीं किया कि मैंने कहाँ जाना है। समझ लो जिस तरफ नबी पाक खड़े थे चारों तरफ से सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन थे, उन्होंने यहाँ तक नहीं सोचा कि भाई मैंने इधर जाऊँ कि इधर जाऊँ कि उधर जाऊँ, जिनका जिस तरफ मुँह था उसी तरफ चल दिया, ये भी नहीं सोचा कि मेरे बाद मेरे घर वालों का क्या होगा, कि भाई अब क्या है हमने इस कलमा को दूसरों तक पहुँचाना है। आज हमने कोई दूसरों तक पहुँचाना नहीं है, जो अपने हैं उनको इस कलमे का सही मतलब सही माने और सही मकसद उनको बताना है कि भाई कलमे की क्या है। एक अल्लाह, जैसे मैंने शुरू में बताया ज़िंदगी गुजारने के कितने तरीके हैं, दो तरीके हैं, उन दो तरीक़ों में से समझ लो आप पहला तरीक़ा ले लीजिए, अल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बन के चलते हो तो आपके लिए सब कुछ है, आपके लिए सब कुछ है, अल्लाह के यहाँ मेहमान खाना जन्नत में आपको जगह मिलेगा, आपको समझ लो जन्नत की हर नियामतें मिलेगी। और दूसरी तरफ आप अल्लाह के हुक्मों को तोड़कर शैतान की समझ लो जो दिखलाए रास्ते हैं उन पर आप चलोगे तो आपके लिए दर्दनाक अजाब है। एक साहब कह रहे थे कि मन قال لا اله الا الله دخل الجنه, जिसने لا اله الا الله पढ़ा वो जन्नत में जाएगा, बेशक जाएगा, बेशक जन्नत में जाएगा। भाई जो हमने सुना हमें तो यकीन है भाई, लेकिन कलमे के साथ साथ और चीज़ें भी तो बताया भाई, उन चीज़ों को भी सीखो, उन चीज़ों को भी सुनो। आपको हलाल चीज़ों की तरफ बुलाया गया तो हलाल चीज़ों की तरफ आओ, हराम चीज़ों से रोका गया तो हराम चीज़ों से आप बचो। और जो चीज़ समझ लो फ़ायदे में दिख रहा तो उसको आप मान रहे, जिस चीज़ में आपका नुकसान हो रहा तो आप उससे बच रहे, तो ये इसका मतलब तो पूरा हम नहीं आ रहा, क्योंकि अल्लाह तो कहता है कि उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, आप क्या है पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, दिल भी अल्लाह के हवाले करो और जिस्म भी अल्लाह के हवाले करो। दिल क्या है, किसी की तरफ गलत जगहों पर ना जाए। आंखें हमारे बाहर चल रहे तो समझ लो खूबसूरतें, समझ लो बाज़ार में चल रहे हो तो उनकी तरफ हमारी निगाहें ना जाएं। हमेशा एक चीज़ का अपने ईमान का लेवल चेक करना हो तो बाज़ार में चलते हुए चेक करो, बाज़ार में चलते हुए अपने ईमान को चेक करते हुए चलो, भाई मेरी निगाह जो है गलत जगह तो नहीं जा रही है। गलत जगह कुछ लोग तो समझ लो हो सके तो घर तक छोड़ने चले जाए, समझ लो इतनी दूर तक, यहाँ इधर बैठा है तो वहाँ तक छोड़ देता है बिल्कुल आँखों से, उतना नहीं होना चाहिए। हमारे भाई आका ने जिस चीज़ से हमें मना किया, हमारे समझ लो एक इंसान का समझ लो उठना बैठना जागना खाना पीना सोना अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर हो तो वो इबादत है। नबी पाक के तरीक़े पर हो, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इंसान बनाया तो हम इंसान बनकर जिए, ये नहीं मतलब कि हमसे ये इतना भी मुतालबा नहीं किया कि फरिश्तों की तरह मतलब रकू में है तो हम रकू में ही बैठे रहें, सजदे में है तो सजदे में रहें, नहीं भाई इंसान बनाया तो उसके लिए हमें
हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीका है। आपने हमें हर चीज़ बतलाया है कि भाई आप अपने घर में हैं तो घर वालों के साथ कैसा बर्ताव करना है, कैसा मतलब घर वालों के साथ किस उससे पेश आना है, माँ के साथ कैसे पेश आना, बाप के साथ, बड़े भाई के साथ, बहन के साथ, छोटे यहाँ तक कि रिश्तेदार पड़ोसी सब के साथ, गैर हो उनके साथ भी जो पेश आने का तरीका आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें सिखलाया है, हमें मालूम है, फिर भी बाप बुला रहा है। चीज़ का पहले यहाँ पर इतने में बाहर आया किसी दोस्त ने, वाह ये नो बस तकसयों से एकदम से बत्तीसी दिखा देता है। घर में आपका एक और जो चेहरा, बाहर एक और चेहरा है, मतलब दो दो रूप इंसान के, ठीक है, ये नहीं होना चाहिए भाई। और फिर तजारत करने का तरीका भी आपने बदलाया, किसी दूसरे के यहाँ आप नौकरी कर रहे हैं वो भी आपने बदलाया, तजारत कर रहे हैं, समझ लीजिए ये दीन फैला है तो किस वजह से फैला है, अच्छे अखलाक की वजह से फैला है। कि यहाँ पर एक किस्सा मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, क्यों यूँ किस्सा यूँ बयान करते हैं कि एक ताजिर जो है किसी दूसरे रियासत में तिजारत के गरज से जाता है, तो उसको बादशाह के दरबार में बुलाया जाता है। बादशाह के दरबार में पहुँच कर वो कपड़े के थानों को खोलता है, इस कपड़े की ये कीमत, उस कपड़े की ये कीमत, इधर इसकी ये कीमत, अब कीमतें बतलाते बतलाते एक थान का अलग कीमत होता, तो बादशाह हुजूर फरमाते हैं कि इसका अलग कीमत कैसा है, ये दिखने में तो सेम टू सेम दिख रहा है, कि बादशाह हुजूर इसमें नुक्स है, इसके पीछे वाले थान में जो पहले लपेटा गया वहाँ से कटा हुआ है, बीच बीच में समझ लो उधर से कच्चा माल जैसा है, तो ये इसका हम उतना कीमत नहीं ले सकते हैं। तो बादशाह ने पूछा, भाई अगर तुम चाहते तो बेच सकते थे, वो खोलता कौन रहता, तुम चाहते तो बेच सकते थे। बंदे ने फरमाया कि ये मेरे नबी का तरीक़ा नहीं है, किसी के साथ धोखाधड़ी करना, किसी के साथ धोखा करना, ये मेरे नबी का तरीक़ा नहीं है। लेकिन आज उसके बिल्कुल बरक्स, जितने कस्में उठा लो ये बढ़िया है, ये समझ लो किस चीज़ का है, इस कंपनी का है, उस कंपनी का, बस नाम लिख देते हैं, समझ लो गैर लेके भी जाते हैं, लेके जाते हैं नाम देख के लेके जाते हैं, तीन दिन की, तीन महीने की जगह डेढ़ महीना भी नहीं चलता है, तो समझ लो बदजन हो जाता है, इतनी कस्में उठा के दिया फिर भी नहीं चला। मेरे भाई सारी चीज़ें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया है, तरीका सिखलाया है, तो उन तरीक़ों को हम सीखें। खाली मस्जिद में थोड़ी देर बयान में, वाज़ नसीहत में हम नहीं सीख पाएंगे, उसके लिए हमें बाकायदा वक्त, मेहनत, जान माल सब कुछ देना पड़ेगा। अब उसके लिए सबसे बेहतरीन तरीक़ा है, अल्लाह रहमत नाजिल फरमाए हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह के ऊपर, कि उन्होंने दावत व तबलीग के उससे एक समझ लो वो बनाया, कि उस पर समझ लो कोई भी आदमी किसी भी उम्र का हो, चाहे वो समझ लो 12 साल का हो या 24 साल का हो, वो आके इस दावत व तबलीग लाइन में आके दीन को सीख सकता है। हर बंदा मदरसे में जाके तो थोड़ी ना पढ़ सकता है। तो इसलिए अभी क्या है, अभी आने वाले वक्तों में अब क्या है, इधर चारों तरफ से छुट्टियां भी हो गई है स्कूलों की, और दूसरे मतलब और कारोबारी लाइन से भी लोग मतलब फरागत हो चुके हैं, तो इस वक्त क्या है हमारे पास बहुत ज़्यादा वक्त है। इन ज़्यादा वक्त में थोड़ा थोड़ा वक्त क्या है अपने उसमें से निकाल कर आप क्या है दावत और तबलीग लाइन के लिए दें। उसमें क्या है, सबसे पहला उसमें देने का मतलब यह है कि आपको हम अपने गरज से भाई अपने फ़ायदे के लिए हम जा रहे हैं, हम सबसे पहले तो अपनी नमाज को सीखने के लिए जा रहे हैं, नमाज के कितने अरकान हैं उनको सीखने के लिए जा रहे हैं, तकबीर तहरीमा सीखने जा रहे हैं, रुकू को सही करने जा रहे हैं, सजदों को सही करने जा रहे हैं, ये नियत लेकर आए। कुरान को अगर हम सीखेंगे इंशाल्लाह सही से दिल लगाकर सीखेंगे, अल्लाह के करम से मैंने समझ लो ऐसे ऐसे बच्चों को पढ़ाया जिनको समझ लो काफ़ी उम्रें हो चुकी थी, उनको समझ लो उन्होंने लगभग अपनी उम्मीदें भी छोड़ दिया था कि हम कुरान नहीं पढ़ पाएंगे, लेकिन मैंने बोला बेटा नहीं, आप थोड़ा सा क्या है सदका करो, आओ
आप थोड़ा सा क्या है मेहनत करो, ये नहीं कि मैं उनके घर पे गया, मैंने बोला आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको सर्दी में मेरे पास आना पड़ेगा, इस चीज़ के लिए बग़ैर मेहनत के बग़ैर कुर्बानी के आपको ये चीज़ हासिल नहीं होगा, आप आओ मेरे पास आके सीखो। क्यों नहीं सीखेगा, मैंने सिखाया। अब समझ लो उसमें कुछ छोटे बच्चे भी हैं, कुछ बड़े भी हैं, और कुछ इतने बड़े भी हैं, समझ लो कुछ बड़े तो समझ लो इतने बड़े हैं, लगभग लगभग मेरे से भी उम्र में बड़े थे, कोई 40-45 साल के थे, बेचारे आते थे बच्चों के लाइन में बैठते थे और बच्चों से समझ लो झगड़ते थे, मैं पहला आया हूँ मैंने सुनाना है, उनको इतना शौक हो चुका था। फिर मेहनत किया, आखिरकार उन्होंने कुरान को सीखा। हमने शुरू में माँ बाप ने अल्लाह मग़फ़िरत फरमाए, जिनके माँ बाप गुजर चुके हैं जिनके हैं उनको क्या है खिदमत की तौफीक दें, उन्होंने जैसा हमें सिखाया है हम उसी पर इक्तफा करके चल रहे हैं। दो सूरतें जिन्होंने याद कराया है या खुद से याद किया हो, जैसा किया हो, सीधा उल्टा जो भी किया हो, उसी पर हम चल रहे, उस पर ना चले मेरे भाई, क्योंकि हमने इस्लाम में पूरे के पूरे तौर पर दाखिल होना है। उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़ा, यानी कि इस्लाम में हमने कि भाई अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस चीज़ को हलाल करार दिया तो उसको हलाल समझे, हराम करार दिया तो हराम समझे, और जिस चीज़ से मना किया है तो उससे बचे रहें। ये नहीं कि बंदर की तरह जहाँ मतलब धुन सुना एकदम नाचना शुरू कर दिया। अक्सर देखते हैं गाड़ी की सीट पे बैठा यूँ इधर डेक बज रहा और बाकायदा बजाते हुए जा रहा यूँ, ये नहीं। जो चीज़ हमारे लिए मना है उस चीज़ से बचें, और जिन चीज़ों को खाने से मना किया गया है उन चीज़ों से बचें, दीन को सीखने की कोशिश करें, और जितनी भी परेशानियाँ और मुसीबतें जो हम पर आ रही है उनसे क्या है बचने के लिए क्या क्या मतलब हम कर सकते हैं वो करें, कि जितना ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके पर चलेगा इंशाअल्लाह ये सारी परेशानी ये सारी मुसीबतें क्या है ख़त्म हो जाएगी। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को क्या है दीन पर चलने वाला बनाए, दीन पर चलना हमारे लिए क्या है आसान बनाए। तो उसके लिए हम लोगों का इंशाअल्लाह अभी आने वाले एक दो वक्त रोज़ में क्या है इधर ये दावत और तबलीग की लाइन से वो चिल्ले की जमात चलेगी, तो उसमें ज़्यादातर क्या है बच्चे हैं, बच्चों के लिए कि इंशाअल्लाह हमारे उलमा हज़रात भी उसमें क्या है साथ देंगे, मैं खुद इंशाअल्लाह उसमें वक्त दूंगा, क्योंकि हमें खुद अपने इस्लाह की ज़रूरत है। अभी कुछ वक्त पहले समझ लो मैं दूसरे के यहाँ काम करता हूँ, तो दूसरे के यहाँ काम करने की वजह से कभी इधर कभी उधर समझ लो दीन में गफलत और दीन में सुस्ती आ जाती है। तो एक दिन मैंने अपने उस्ताद मोहतरम से फ़ोन किया कि हज़रत बहुत सुस्ती आ रही, दीन का काम नहीं हो पा रहा है, और आप मेरे लिए दुआ कीजिए और कुछ वजीफ़ा वगैरह हो या कुछ हो तो मेरे लिए बतलाइए। तो उन्होंने मेरे से एक ही बात कहा कि अमीन ऐसा है आपके यहाँ दावत और तबलीग का काम चलता है, जमात वाले चलते हैं? मैंने जी हज़रत वो तो माशाल्लाह से दावत का काम चल रहा है, थोड़ा थोड़ा चल रहा है। तो उन्होंने कहा कि आप क्या है तुरंत उसमें जाके जुड़ जाइए, इसमें जुड़ेंगे ना हमें क्या है सबसे पहले नमाज का तौर तरीका अच्छे से आ जाएगा, नमाज वक्त पर मिलेगा, और दूसरे नमाज के साथ साथ क्या है तहज्जुद का। आज सर्दी का टाइम कितना है कितना लंबा है, 7 बजे ईशा की नमाज़ हो जाती है तो 8 बजे तक बंदा खाना खा के अगर 8:30-9 बजे तक भी सो जाएगा ना आदमी आराम से 5 बजे उठ के तहज्जुद पढ़ सकता है। ये नहीं कि रात में मोबाइल लिया किसने क्या लिखा किसने क्या किया और कहाँ गया, बिल्कुल एकदम मुग़ल जो थे वो रात में मुग़ल सल्तनत जो ख़त्म हुई वो किस वजह से ख़त्म हुई, बहुत सारे लोगों ने लिखा तो उनमें से एक ने ये लिखा था कि मुग़ल सल्तनत ख़त्म होने का असल वजह यह था कि उन्होंने समझ लो अपने मतलब उस चीज़ को चेंज कर दिया था कि रात भर जागते थे, मुशायरा नाच गाना समझ लो अपनी महफिलों में अपने मतलब खानकाहों में लड़कियां बुलाकर नाच गाना, सुबह फजर की नमाज तक नाच गाना उनके यहाँ चलता था, ठीक है, इसलिए उनकी सल्तनत क्या है ख़त्म हो गई। वरना मुग़लों का तो बहुत बड़ा दबदबा था, हमारा बहुत नाम था पहले, आज उन्हीं की राह पर बस वो ये है कि वो लोग शायर शायरी करते थे, हम लोग क्या करते हैं जवान तबके के और ये जो छोटे हजरात जो हैं वो पबजी वगैरह में लगे रहते हैं,
मारो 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 मारो। गलियों में से चलना दो बार हो जाता, रात के अंधेरे में समझ लो एक 11-12 बजे आवाज़ आती, मारो मारो, किसको मारो भाई? घर वाले ध्यान नहीं देते। तो इन चीज़ों से बचे क्या है, सबसे पहली चीज़ तो अपने आप को नमाज का पाबंद बनाए, दूसरी चीज़ क्या है, दीन को ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश करें, थोड़े पर इत्मीनान करके ना बैठें, और तीसरी चीज़ जो है दुआ इस्तिग़फ़ार कसरत से करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कहने सुनने से कहीं ज़्यादा अमल करने वाला बनाए। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।